पेरेंट्स, वेलकम टू मम्स गैलेक्सी। छोटे बच्चों में सर्दी जुकाम अक्सर लगा रहता है, खास करके एज का फर्स्ट ईयर जिसमें बेबीज़ को हर दूसरे महीने कोल्ड कफ की शिकायत रहती है और हम सब लोग वरीड हो जाते हैं। हमने भी ये चीज़ एक्सपीरियंस की है, काफ़ी गूगल करते थे हम लोग, फिर डॉक्टर से भी पूछा, तब पता चला कि बेबीज़ का इम्यून सिस्टम काफ़ी वीक होता है। काफ़ी सारे वायरस होते हैं जिनसे बेबीज़ फाइट नहीं कर पाते हैं, जिससे वो बीमार अक्सर होते रहते हैं। कोल्ड कफ के वायरस ईजिली हवा में फैल जाते हैं। अगर घर में कोई बीमार है, कोई छींक देता है या खांस देता है और बेबीज़ घर में नीचे फ्लोर पर खेलते हैं, टॉयज़ टच करते हैं और वही हाथ वो अपने मुंह में डालते हैं, जो कि उनकी हैबिट होती है, और वायरस को इजीली एंट्री मिल जाती है और लगभग 1 हफ्ता लग जाता है बेबीज़ को ठीक होने में। लेकिन कुछ होम रेमेडी हैं जिनको ट्राई करने से आराम मिलता है काफ़ी। तो कोल्ड कफ में आराम के लिए मैं आज तैयार करूँगी सरसों का तेल, जिसकी मसाज से बेबी को फास्ट रिकवरी मिलती है, वो जल्दी ठीक हो जाते हैं। तो चलिए बिना देरी के हुए वीडियो आगे कंटिन्यू करते हैं। मैंने लिया है 1 कटोरी सरसों का तेल, 1.5 चम्मच अजवाइन और 1.5 ही चम्मच मेथी दाना और 7 से 8 लहसुन की कलियां जो मैंने बारीक बारीक काट दी है, और एक स्टील का लिया है जार। आप चाहे तो ग्लास जार भी ले सकते हैं, मेरे पास यही था तो मैंने यही लिया। तो चलिए फिर तैयार करते हैं ऑयल को। मैंने यहाँ पर ये कढ़ाई ले ली है, आप कोई भी बर्तन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे फ़िलहाल तो नॉन स्टिक कढ़ाई ली है और तेल को पलट दिया है। और जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए तो मैंने डाल दिया है उसमें लहसुन, और लहसुन को चलाते रहना है ताकि वो जले नहीं। आपको इस बात का ध्यान देना है कि कोई भी चीज़ इसमें जले नहीं जो भी आप डाल रहे हैं। और जब हल्का लाइट ब्राउन हो जाए लहसुन, तब मैंने अजवाइन और मेथी दाना को दोनों को डाल दिया है और उसको चलाते रहना है। अजवाइन, मेथी दाना और लहसुन तीनों ही चीज़ें गर्म होती हैं और गर्माहट की वजह से ही बेबीज़ को कोल्ड कफ में जल्दी ही आराम मिलता है। अब कढ़ाई को गैस से हटा लेना है और तेल को ठंडा होने तक छोड़ देना है। और जब तेल बिल्कुल ठंडा हो जाए तो छन्नी की हेल्प से तेल को छानकर जार में कलेक्ट कर लेना है। आप ग्लास जार भी ले सकते हैं। ध्यान रखें कि जार ड्राई एंड क्लीन हो। इंडियन कल्चर में ये काफ़ी पुराना मेथड है कोल्ड कफ में आराम के लिए, और हमारी दादी नानी भी इसको तैयार करती थी। और बोतल को बाहर से कर लेना है साफ़, ताकि जहाँ भी रखे वो जगह गंदी ना हो। तो कैसा लगा आपको वीडियो? इस तेल से आपको बेबीज़ की मसाज करनी है, पाम्स में, पैरों के नीचे तलुओं में, नेल्स में, हाथ पैर दोनों की नेल्स में आपको मसाज करनी है, चेस्ट में, बैक में, और सिर में मसाज करना अवॉइड करना है। अगर आपके बेबीज़ को चादर ओढ़ना पसंद नहीं है तो आप जुराबे पहना दीजिए, हाथों में मिटन्स पहना दीजिए, लेकिन उसको खुला नहीं रखना है क्योंकि जो तेल की गर्मी है वो बेबीज़ की बॉडी के अंदर जानी चाहिए। अगर किसी कारण से आप दिन में मसाज नहीं कर पा रहे हैं तो रात को आप इस तेल से ज़रूर मसाज कीजिए, क्योंकि नाइट टाइम बेबी सोते हैं, वो रेस्ट करते हैं, तो इस तेल से मसाज करने पर उनको फास्ट रिकवरी होती है। तो चलिए फिर वीडियो यहीं पर स्टॉप करते हैं। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो हिट द लाइक बटन, नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको जरूर प्रेस करें, और बगल में बेल आइकन बना हुआ है उसको भी जरूर हिट करें, जिससे जब भी मैं वीडियोस डालूँ आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।